गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स ऑफ क्लास सिक्स. सो इन लास्ट वीडियो वी हैव स्टडीड द फर्स्ट चैप्टर दैट वाज ट्रूथ इन द फॉरेस्ट एंड नाउ वी आर मूविंग टू द फर्दर चैप्टर दैट इज अ पोयम द पीपल अपस्टेयर्स बाय ऑग्डेन नाश. ओके सो दिस इज चैप्टर टू द पीपल अपस्टेयर्स बाय ऑग्डेन नाश. ओके सो ऑग्डेन नाश इज अ पोएट ऑफ दिस पोयम. So we'll come to know about Ogden Nash. So Ogden Nash, 1902 to 1971, was a well-known American poet. He was a well-known American poet. Okay. After an education at Harvard University, Nash did a variety of jobs which included advertising, teaching, editing, and selling bonds. So after his education, he has done the different types of jobs, which includes advertising, teaching, editing, and selling. Okay. Later, he completely devoted himself to writing. After that, he started to write. Okay. He has given his full devotion to writing. Okay. With the publication of his first collection, Hard Lines, in 1931. So, Hard Lines in 1931 was his first collection. Okay. He began a 40 years old career during which he produced titles such as I am a stranger here, myself and everyone but thee and me. So, 31 में उनका पहला publication हुआ था जिसका था Hard Lines name था. And after that he has a career of 40 years. 40 years के लिए उन्होंने writing की थी. Okay. So this was our poet. So now come to the poem. So the people upstairs. So this poem. Okay. In this poem. This is a humorous poem. Okay, the poem Upstairs is a humorous poem on how it is living with neighbors in the same apartment and probably sharing the same walls. Okay, तो ये जो poem है इसमें हम लोग ये पढ़ेंगे कि कितना मुश्किल होता है जब हम लोग एक ही apartment में रहते हैं अपने neighbors के साथ और sharing the same walls और चाहे एक ही अगल बगल जो दीवार होती है वो हमारे पास में block मतलब हो मतलब एक एक वॉल के पीछे हम लोग हो और एक वॉल के आगे वो लोग हो. ओके सो हाउ इट इज कितनी मुश्किल होती है व्हेन वी आर शेयरिंग एंड लिविंग इन द सेम अपार्टमेंट. ओके सो इन दिस पोएम द पोएट डिस्क्राइब्स दैट ओनली. ओके वही चीज की बात पोएम ने पोएट ने की है. ओके सो द फर्स्ट लाइन्स द पीपल अपस्टेयर्स ऑल प्रैक्टिस बैले. द पीपल The people here refers to the people who are living upstairs, जो हमारे ऊपर रह रहे हैं. ओके द पीपल अपस्टेयर्स ऑल प्रैक्टिस बैले. बैले इज अ डांस. ओके सो जो हमारे ऊपर पीपल रह रहे हैं, जो हमारे नेबर्स हैं, जो हमारे पड़ोसी हैं, जो हमारे ऊपर रह रहे हैं, दे ऑल प्रैक्टिस बैले. ओके तो वो क्या करते हैं, वो दिन भर प्रैक्टिस करते हैं किस चीज का, दे आर प्रैक्टिसिंग डांस. ओके सो Their living room is a bowling alley. So bowling alley is also a type of game. So their living room जो है वो उनका bowling alley है. Okay. So their living room is a bowling alley to show how noisy and busy the place is. Okay. The living room is a bowling alley and it shows how the noisy and busy the place is. कितना noisy और busy वो place है. Okay. It shows. Their bedroom is full of conducted tours. तो उनका जो bedroom है, their bedroom is full of conducted tours. तो their bedroom is full of conducted tours. Means उनका जो bedroom है, that is full of peoples, where lot of peoples are visiting. Okay, the people are visiting in that area. They उनका जो bedroom है, उस area में बहुत सारे people आते हैं and they visit them. Okay, तो जो bedroom है, वो bedroom नहीं है, उनका conducted tours है. मतलब वो प्लेस है जहां पे बहुत सारे पीपल्स आते हैं और विजिट करते हैं. ओके सो नेक्स्ट द रेडियो इज लाउडर देन योर्स. उनका जो रेडियो है, ओके द रेडियो इज लाउडर देन योर्स. हमारा जो रेडियो बजता है उससे लाउडर उनका रेडियो है. सो ही डिस्क्राइब्स हाउ नॉइजी इट इज. ओके कितना नॉइजी है, सिंस द रेडियो इज ऑलवेज लाउडर देन योर्स. ओके Thus, in a way, invading your space with the entertainment. तो क्या होता है कि हमारा रेडियो जो मैंने बजाया रेडियो और जो उनका रेडियो है, द
तो उनका रेडियो अगर लाउडर हो जाता है तो देयर मस्ट बी इन अवॉइडिंग योर स्पेस, हमारा जो स्पेस है एंटरटेनमेंट का वो कैप्चर कर ले रहे हैं. ओके, नेक्स्ट दे सेलिब्रेट वीकेंड्स ऑल द वीक, तो उनकी जो वीकेंड्स होती है वो ऑल द वीक होती है, ऑल द वीक दे सेलिब्रेट देयर वीकेंड्स. वीकेंड्स उनका एक दिन का नहीं होता, पूरे वीक वो वीकेंड्स सेलिब्रेट करते हैं. ओके, व्हेन दे टेक अ शावर योर सीलिंग लीक, मींस जब वो शावर लेते हैं तो आपकी जो सीलिंग है वो लीक होती है. ओके, सो व्हेन दे टेक शावर, जब वो नहाते हैं, व्हेन दे टेक शावर योर सीलिंग लीक्स, मींस हाउ योर सीलिंग लीक व्हेन दे टेक शावर्स. ठीक है, जब वो व्हेन दे विल टेक शावर हाउ आवर सीलिंग विल लीक, जब वो नहाएंगे तो हमारा पानी, हमारा सीलिंग कैसे लीक होगा. तो हमारे जो पोएट है, ही वॉन्ट टू से दैट, ही वॉन्ट टू से दैट वॉटर फ्लोज फ्रॉम देयर प्लेस टू आवर प्लेस. ओके, सो व्हेन दे टेक शावर वॉटर फ्लोज फ्रॉम देयर प्लेस टू आवर प्लेस, तो हमारे साइड में वो रह रहे हैं, हमारे एक बाउंड्री के पार वो लोग हैं, तो जब वो शावर लेते हैं तो उनका जो पानी है वो हमारे तरफ आ जाता है. ओके, द पोएट वॉन्ट्स टू टेल दिस. ओके, नेक्स्ट दे ट्राई टू गेट देयर पार्टीज टू मिक्स. ओके, दे ट्राई टू गेट देयर पार्टीज टू मिक्स. ओके, बाय सप्लाइंग देयर गेस्ट विथ पोगो स्टिक्स. सो बाय सप्लाइंग देयर गेस्ट विथ पोगो स्टिक्स एंड देयर फन लास्ट एट लास्ट अबेट्स. सो दे ट्राई टू गेट देयर पार्टीज मिक्स, मतलब वो ट्राई करते हैं. हाउ दे टेन टू मेक देयर पार्टीज मिक्स, दे टेन टू मेक देयर पार्टी मिक्स, कैसे मिक्स करना चाहते हैं, बाय सप्लाइंग देयर गेस्ट विथ पोगो स्टिक्स. पोगो स्टिक्स सप्लाई करते हैं, नॉट नोइंग नॉकिंग इफ दे आर यूज फॉर प्लेइंग इनसाइड द हाउस और फाइटिंग. ओके, मतलब सप्लाइंग देयर गेस्ट विथ पोगो स्टिक्स देते अपने गेस्ट को, एंड नॉट नॉकिंग इफ दे आर यूज फॉर प्लेइंग इनसाइड द हाउस और फाइटिंग, बट ऑल इन ऑल द आइडिया ऑफ सप्लाइंग गेस्ट इन द हाउस विथ पोगो स्टिक्स इज एब्सर्ड. मतलब क्या कहते हैं, वो झगड़ा कर रहे हैं या क्या कर रहे हैं उससे कोई मतलब नहीं है, बट दे पास इट, दे गिव्स द गेस्ट लोग को वो पोगो स्टिक्स देते हैं, एंड आफ्टर दैट दे इंजॉय. ओके, इन दैट वे ओनली. ओके, नेक्स्ट एंड व्हेन देयर फन एट लास्ट अबेट्स. ओके, जब तक वो उस पार्टी को एंजॉय करते हैं जब तक उनका फन लास्ट अबेट्स नहीं होता, मतलब खत्म नहीं होता, फिनिश नहीं होता. अबेट्स मीन्स डिक्रीज नहीं हो जाता, उनकी जो पावर है, उनकी जो स्टेमिना है, उनकी जो खेलने की जो ये है पावर है, वो जब तक डिक्रीज नहीं हो जाती है, दे कंटिन्यू इन द सेम सिचुएशन. ओके, दे कंटिन्यू इन द सेम विथ द सेम स्टेमिना दे कंटिन्यू देयर प्लेइंग. ओके, दे गो टू द बाथरूम ऑन रोलर स्केट्स, एंड आफ्टर दैट व्हाट दे डू, दे गो टू द बाथरूम ऑन रोलर स्केट्स, मतलब क्या करते हैं वो, दे एंटर द बाथरूम ऑन रोलर स्केट्स. ओके, रोलर स्केट्स से वो एंटर करते हैं बाथरूम में, टू डिस्क्राइब हाउ देयर मूवमेंट इज नॉइजी टू. तो बाथरूम में भी जब जाते हैं तो वो रोलर स्केट्स से जाते हैं, ताकि मतलब लोगों को दिखाएं कि हम कितने नॉइजी हैं. दे एंड दिस देयर मूवमेंट Describe how noisy they are. Okay, they are so noisy. I might love the people upstairs more. तो उनका जो भी काम है वो इतना noisy होता है. Okay, so noisy, बहुत noisy होता है. Okay, इसलिए I might love that people upstairs more. मैं अपने जो people जो upstairs रहते हैं वो ज्यादा मैं पसंद करता हूँ. If only they lived on another floor. क्यों तभी करता जब भी वो किसी और फ्लोर पे रहते हैं. ओके, जिस तरह वो बगल में रह के मेरे छत पे रह के मुझे इतना परेशान करते हैं, तो मैं ज्यादा खुश होता है, आई वुड बी मोर हैप्पियर इफ द पीपल जो हमारे पास रहते हैं वो पीपल दूसरे फ्लोर पे रहते हैं. ओके, सो हियर ही डिस्क्राइब्स, पोएट डिस्क्राइब्स हाउ नॉइजी इट इज. ओके, द पीपल आर सो नॉइजी, दिस नेवर देयर नेबर आर सो नॉइजी. बाथरूम जब वो रेडियो बजाते हैं तो बहुत लाउडली बजा देते हैं, हम लोग को डिस्टर्ब करते हैं. जब बाथरूम में जाते हैं तो वो रोलर से जाते हैं ताकि हम लोग को नॉइज हो, बहुत नॉइजी, देयर मेकिंग टू ऑफ नॉइज. व्हेन दे टेक बाथ, ओके, व्हेन दे टेक बाथ देयर सीलिंग लीक्स, आवर सीलिंग लीक्स बिकॉज वाटर फ्लोज फ्रॉम हियर वन प्लेस टू अनदर प्लेस. हाउ दे टेंड टू मेक देयर पार्टीज मिक्स, बाय सप्लाइंग गेस्ट विद पोगो स्टिक्स, मिक्स करते हैं अपने. और
देयर लिविंग रूम इज बॉलिंग एले, दो उनका लिविंग रूम है वो बॉलिंग एले बना हुआ होता है. दिस शोज हाउ नोइजी एंड बिजी दिस प्लेस इज. एंड द राइटर प्रीफर्स इफ द नेबर्स लिव्ड इन अनदर फ्लोर सिंस ही कुड हैव इवन लव्ड देम मोर. मतलब अगर राइटर जो हम जो द राइटर प्रीफर्स जो हमारे पोएट्स वो प्रीफर करते हैं दे हैव लव्ड देयर नेबर्स मोर मोर इफ दे वुड हैव लिव्ड इन अनदर फ्लोर. ओके सो दिस इज द poem द पीपल अपस्टेयर्स. सो राइट दिस पोएम इन योर कॉपी. दिस इज द पोएम राइट इन द कॉपी एंड 2-3 वर्ड्स आर देयर यू विल राइट इन द राइट इट्स मीनिंग इन द कॉपी एंड इन नेक्स्ट वीडियो वी विल डू द क्वेश्चन आंसर्स. ओके रीड एंड ट्राई टू लर्न द पोएम. ओके गुड डे.